वेलकम टू सूरज कंप्यूटर्स। सूरज कंप्यूटर पूरे दिल्ली एनसीआर में लैपटॉप रिपेयरिंग का काम करता है और इसी रिपेयरिंग के जर्नी में हमारे पास ऐसे ऐसे लैपटॉप आते हैं जिसमें से एक दिखाने जा रहा हूँ मैं आपको। देखोगे ये डेल लैटिट्यूड है 3540 और इस लैपटॉप की इतनी बुरी कंडीशन हो गई है कि आप देखोगे कस्टमर ने इसमें वो जो पिन होता है, सॉरी ये जो प्लग होता है नोट पकड़ने वाला, वो लगा रखा है इधर भी और इधर भी। आप देखोगे कि दोनों साइड इन्होंने ये लगा करके इसको मतलब ज़बरदस्ती कर रखा है और अभी ये इस कंडीशन में है कि आप इसे बंद भी नहीं कर सकते। बंद करोगे तो देखो यहाँ से इसके परगच्छे उड़ने शुरू हो जाते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप ऐसा कमाल अपने लैपटॉप के साथ ना करें, नहीं तो आपको लैपटॉप में ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। इससे क्या होता है कि इसमें लैपटॉप की स्क्रीन भी टूटने का चांस ज़्यादा हो जाता है। तो कोशिश कीजिए कि अगर जो आपके पास भी ऐसा कोई लैपटॉप है उसमें ऐसा कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप सूरज कंप्यूटर में कांटेक्ट कर सकते हैं। सूरज कंप्यूटर का नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमें